साल भर हो गया है जी। और आपका वजन भी बढ़ गया है, आपकी दाढ़ी भी निकल आई है। आज का जो खेल है ना, वो छठे प्रश्न से स्टार्ट होने वाला है। तो सर, मैं तो जहां तक मदद कर सकता था वो तो अब सवाल ही नहीं पूछे जाएंगे। सर, हाँ जी जी, हाँ। शादी का जो मेन्यू था वो किसने डिसाइड किया? देखो, जो नाश्ता था जी वो मैंने डिसाइड किया था, क्योंकि उसमें आलू के पराठे ये सब मस्त थे। मैंने कहा वैसे भी डिनर जो होता है ना, किसी कारणवश 8 बजे के बाद पंजाबियों को फर्क नहीं पड़ता क्या खा रहे हैं।